हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? राधे राधे, जय श्री कृष्ण। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है एंड इसकी आवाज़ बिल्कुल कम हो चुकी है, तो दोस्तों इसे न्यू जैसा आप इसकी आवाज़ को किस प्रकार कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में 2-3 सेटिंग बताऊंगा और जिससे कि आपके मोबाइल फ़ोन की आवाज़ न्यू जैसे आने लगेगी। चलिए दोस्तों बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको करना क्या होगा, आपको अपनी मोबाइल का वॉल्यूम होता है इसको मतलब इसको थोड़ा सा चालू कर देना। दोस्तों क्या करना, अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर 3 डॉट यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 3 डॉट आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों जैसे ही आप इसे यहाँ पर 3 डॉट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये 4-5 सेटिंग आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों अगर एक भी कम है तो आपकी आवाज बिल्कुल सुनाई नहीं देगी। यहाँ पर दोस्तों इस आवाज को यहाँ पर पूरा फुल कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर इसको फुल कर देंगे तो आपकी आवाज थोड़ी ज्यादा बढ़ जाएगी। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ, जैसे यहाँ पर डन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों मैं आप बात करता हूँ, अब आपको क्या करना है, अब आपको ऊपर की तरफ जैसे आप नेट चालू करते हैं ना, इस प्रकार स्क्रॉल कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, डू नॉट डिस्टर्ब। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये सेटिंग को आपको बंद नहीं, यहाँ पर चालू नहीं करना है, इस सेटिंग को आपको बंद करना है। इससे दोस्तों क्या होता है, आपका फोन वगैरह आएगा जो भी आपको आवाज सुनाई नहीं देगी, इसलिए इसको ऑफ रखना है। दोस्तों जैसे आप बंद रखेंगे तो दोस्तों आपकी इस आवाज दोगुनी बढ़ जाएगी। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ, यहाँ पर एक सेटिंग और पर्सनली जो मैं यूज करता हूँ, वो सेटिंग आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। दोस्तों जैसे ही यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल करोगे ना तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे ही मैं इसको ओपन करता हूँ तो मेरे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों मैं बात करता हूँ, ये ऐप पूरे मतलब पूरी स्क्रीन में नहीं खुलता, ये सिर्फ हाफ स्क्रीन में खुलता हूँ। अब दोस्तों मैं यहाँ पर बात करता हूँ, यहाँ पर जैसे मैं इसकी यहाँ पर सेटिंग को आप देख सकते हैं, यहाँ पर वॉल्यूम तो इसकी 100% है, बट यहाँ पर इस सेटिंग पर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पर इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ, यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इसकी जो सेटिंग है ना, ये ऑन रखनी है। अब दोस्तों जैसे आप यहाँ पर ऑन रखोगे ना तो आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप इस प्रकार करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर 60 से ज्यादा इसकी आवाज को नहीं करना, वरना आपका स्पीकर फट सकता है, इसलिए आपको मैक्सिमम यहाँ पर 60 कर देना है। दोस्तों मैं बात करता हूँ, यहाँ पर 60 कर देने के बाद अब यहाँ पर बैक आ जाना है। दोस्तों बैक आने के बाद यहाँ पर आप यहाँ पर कर सकते हैं, यहाँ पर 20-30 तक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपकी आवाज फिर भी डाउन आ सकती है तो आप 40 भी कर सकते हैं। और दोस्तों इतना करने के बाद आपकी 100% आवाज आपकी न्यू जैसी आने लगेगी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, जैसे ही मैं इसको इतना करने के बाद यहाँ पर बैक आता हूँ तो दोस्तों मैं आवाज इसकी चलाता हूँ तो मेरी खूब मतलब 100 न्यू जैसी आवाज होने लगती है। तो दोस्तों यही थी आज की कमाल की 2 ट्रिक, जिससे कि आपका आवाज वॉल्यूम मतलब 100% ज्यादा आवाज आने लगेगी। तो दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, प्यारा कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो पसंद आई और आपकी आवाज न्यू जैसी बन गई। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।